भाई साहब, आप भारत देश के बारे में क्या जानते हो? भारत के बारे में कि भारत कोई भूमि का टुकड़ा नहीं है। ये जीता जाता लाखों पुरुष है। ये वंदन की धरती है, अभिनंदन की धरती है। ये आदर की भूमि है, ये तर्पण की भूमि है। इसका नदी नदी हमारे लिए गंगा है। इसका कंकड़ कंकड़ हमारे लिए एक शंकर है। हम जिएंगे तो भारत देश लिए और मरेंगे तो भारत देश लिए और मरने के बाद भी गंगा जल में बहते हुए हमारे अस्तित्व को कोई कान लगा सुनेगा तो एक ही आवाज आएगी, भारत माता। भारत माता की जय। वंदे